हेलो। आज मैं आपको क्रीम्पिंग बताऊंगी कैसे करते हैं क्रीम्पिंग। ये देखो उनके ये मैंने बालों को सेट कर दिया है ऐसे, क्योंकि हमें एक एक लेयर निकालनी है, एक एक सेक्शन निकालना है, तो हमें तब करनी है। मैंने क्रीम्पिंग को गर्म कर लिया है। अब ये इसको ऐसे दबाते हुए, इसमें से हीट भी निकलती है बहुत ज़्यादा जब गर्म हो जाती है ना। ये देखो बालों को अब ऐसे दबाते हुए हम नीचे की तरफ आते जाएंगे। ऐसे एक एक सेक्शन निकालेंगे। पहले सारा बैक का करेंगे अच्छे से। ये निकाला है सेक्शन। अब इसके भी हमें 3 पार्ट करने पड़ेंगे, क्योंकि इतना बड़े पार्ट पे होती नहीं है। इसके भी देखो 2 पार्ट करूँगी मैं। ये मैंने कर दिया और एक पार्ट पे मैं इसको स्टार्ट करूँगी। ये फिर से लिया और ये दबाया अच्छे से। अगर एक हाथ से नहीं होता तो दूसरे हाथ से प्रेस करते हुए नीचे को दबाते जाएंगे अच्छे से। गर्म बहुत होता है, ध्यान से करना होता है ये। और ये पता क्या, इसको क्यों करते हैं क्रीम्पिंग को? जिनके बहुत हल्के बाल होते हैं ना, उनको करते हैं हम क्रीम्पिंग। और हेयर स्टाइल बनाने के लिए भी हम क्रीम्पिंग करते हैं। जब हमें किसी का हेयर स्टाइल बनाना तो उनको हैवी और स्मार्ट दिखाने के लिए क्रीम्पिंग की जाती है। क्रीम्पिंग वेस्टर्न ड्रेस पे भी करते हैं हम लोग। जब किसी ने वेस्टर्न ड्रेस पहनी हो, गाउन वगैरह, तो उस पर भी हम क्रीम्पिंग करते हैं। और शादियों ब्याह पे जैसे जूड़ा बनाना है शादियों में, तो जूड़ा अच्छी फिनिशिंग के लिए हम क्रीम्पिंग करते हैं कि हैवी लुक लगे हेयर का। तो ये क्रीम्पिंग, आइनिंग और कर्ल्स, ये सब एक पार्लर का पार्ट है जो आपको आना चाहिए हर चीज़। क्योंकि जब आपको पता ही नहीं होगा तो आप करोगे कैसे क्रीम्पिंग का। ये मैं सेक्शन जब करती हूँ, जब मेरे पास मेकअप आते हैं ना, तब मैं उनके हेयर स्टाइलिंग में ये क्रीम्पिंग करके उनका हेयर स्टाइल बनाती हूँ। मैं दिखाऊंगी वो भी हेयर स्टाइल करके। और आप प्लीज़ मेरा चैनल को सब्सक्राइब करो और अपनी मेरी जो वीडियोस को भी आप शेयर करो, तो अच्छे से जिनको नहीं आता काम, वो घर बैठ के सीख सकते हैं, आराम से देख सकते हैं। जिनको नहीं पता, मैं काम सिखाती, मैं लड़कियों को भी ट्रेनिंग भी देती हूँ। मैं मेरे पास मेरे साल में 5 7 8 लड़कियाँ होती हैं। 8 9 10 लड़कियाँ में से कर लेती हैं ट्रेनिंग। अभी 2 गर्ल्स मेरे पास आई, उन्हीं को मैं बता रही थी क्रीम्पिंग। मैंने सोचा वीडियो भी बना देती हूँ। तो ये धीरे धीरे से ऐसे क्रीम्पिंग करनी है हमें, और ध्यान से करना है। और ये मशीन हमें कहीं से भी मिल जाती। क्रीम्पिंग कह के लोगे अलग अलग से, इसमें अलग अलग से हमें कि बहुत पार्ट्स भी आते हैं। जैसे एडजस्टमेंट करनी होती है हमें कि एक मीडियम थोड़ा सा, इस हिसाब से होती है। और एक सिंगल में भी आती है, आपको जैसा लेना हो। मैं तो सिंगल ही लेके आई, क्योंकि ज़्यादा हैवी भी नहीं चाहिए होती है। ज़्यादा हैवी हो जाए तो बहुत भारी हो जाते हैं बाल, तो लाइट ही रखना चाहिए। तो ऐसे, और मैंने पहले भी वीडियो डाली हुई, सारी कितनी वीडियो डाली हुई है मैंने हेयर कट की। अब मैं कर्ल्स की भी डालूँगी एक वीडियो आपकी दिखाने के लिए, कर्ल्स कैसे करते हैं, और ड्रायर से भी कर्ल्स कैसे करते हैं वो, और आए इसके कल मशीन से कैसे करते हैं, सारा बताऊँगी। देखो कितनी सुंदर लग रही है आई रे ऐसे। और ये तब तक आप वॉश नहीं करते, निकलती भी नहीं है। आप अच्छे से वॉश करोगे उसके बाद निकलेगी ये। क्या अगर 3 4 दिन वॉश नहीं किया तो ऐसे ही रहने वाले हैं आपके बाल, हेयर सारे। देखो मैं एंड तक कर रही हूँ अच्छे से। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करवाओ। अपने घर में कितने फ़ोन होते हैं, सबके कराओ तो सही एक बार। अपने गांव में कोई तुम्हारे रहते हैं, रिश्तेदार की लड़कियां हैं, उनको उनको भेजो मेरी वीडियो, और देख के सीखें। वो घर में बैठ के ही सीख सकती हैं। मैं बताती हूँ इतने आसान तरीके से उन चीज़ों को। कोई मैं ये नहीं है कि एक एक चीज़ बताती नहीं हूँ कैसे करनी क्या है। ये देखो एक एक सेक्शन निकाला, इसको दबाया, फिर नीचे के करा, फिर दबाया, फिर नीचे किया, फिर दबाया, फिर किया, फिर दबाया। ऐसे ही दबाते दबाते हम नीचे नीचे जाते जाएंगे। ये देखो ऐसे दबाया, फिर किया, फिर ऐसे ही करते जाते हैं। कुछ भी नहीं है, बड़ा आसान तरीका है। बस ये कि ध्यान रखना पड़ता है कि स्किन पे टच ना हो, कि क्योंकि स्किन पे टच हो जाएगा तो वहाँ पे वो बंद हो जाएगी स्किन आपकी। ये देखो ऐसे किया, फिर दबाया, फिर किया, फिर दबाया। पहले सारा बैक का करेंगे ऐसे धीरे धीरे। देखो मैंने ऊपर आके 3 सेक्शन बनाए हैं। इसको अच्छे से करने के बाद फिर हम ऐसे करेंगे।
किया, कितना सुंदर लग रहा है। हल्के बालों में आप जितने से अच्छे से करेंगे तो बहुत हैवी हो जाएंगे। और वेस्टर्न अपनी ड्रेस पहनी है कोई तो उस पर बहुत सुंदर लगते हैं। और आपने हेयर स्टाइल करना तब भी कर सकते हैं इसको। अब हमारा बैक कंप्लीट हो गया सारा। अब हम फ्रंट से करेंगे। फ्रंट से भी ऐसे एक एक सेक्शन निकालना है, एक एक कर निकाल के ऐसे ही करना है। हमारा बैक का सेक्शन कंप्लीट। ऐसे दबाते नीचे जाना है। कितना सुंदर लग रहा है। दूसरी साइड में आ गए, हम उसको भी ऐसे करेंगे। एक सेक्शन निकालेंगे और इसे दबाते हुए नीचे की तरफ लेकर आएंगे। ट्रेनिंग दे रही हूँ, जो मेरे पास ट्रेनिंग रहती है तभी से मैं वीडियो बनाई है, क्योंकि क्लाइंट के सामने तो हम ऐसे नहीं डाल सकते ना। तो ये मैं उनको सिखा रही थी तभी मैंने वीडियो बनाई। ऐसे ही बस ये क्रिम्पिंग ऐसे होती है, बस इसको थोड़ा गर्म के टेम्परेचर सेट करके रखना होता है डिग्री से, कि आपने 180 करना है, 222 करना है, इतना डिग्री रखो। और ये अच्छे से सेट करने के बाद हम क्रिम्पिंग स्टार्ट कर सकते हैं। अब मैं आपको फाइनल लुक दिखाती हूँ करने के बाद। Thank you so much.